सेनापति इधर आओ, जल्दी से आओ। जी महाराज। मुझे डायमंड आर्मर चाहिए, समझे? अच्छा सा डायमंड आर्मर मुझे चाहिए जो मेरे कुछ काम का हो। सो फ्रेंड्स, आज कुछ स्वागत है आपको प्रो प्लेस चैनल में। तो आज हम लोग बनाने वाले फुल डायमंड आर्मर। कितने दिन हम लोग कैसल में रह के इतना घटिया सा आर्मर पहनेंगे। और मुझे डायमंड आर्मर खरीदना बहुत पसंद है, तो मुझे बहुत मजा आएगा। शायद आ जाएगा ना मज़ा, समझा ना? ठीक है, अच्छे से खेलने तरह। चलो मैं कुछ भी वॉइस ओवर नहीं देने वाला। मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं वॉइस ओवर दूंगा बस, और सब कुछ फास्ट कर दूंगा, और कोई काम नहीं है मेरा। ठीक है, बाय बाय। पूछना बात कि मुझे नाइट विजन पोस्टर कहाँ पर मिला। वो मुझे एंड में मिल गया। अच्छे से बहुत देर हो गई डायमंड खोजते बहुत डायमंड हम लोग बहुत खोजना है। मुझे डायमंड का आर्मर बनाना है। तो हमें बाइंडिंग करते करते बहुत देर हो गई है। बाइंडिंग बोल रहा, मैं माइनिंग करते करते, और मुझे लिटरली इतने सारे डायमंड मिले। वो बात लगा कि मैंने दिखाया नहीं क्योंकि मेरा स्टोरेज फुल गया था, सॉरी गाइस, तो इसके लिए। और मुझे इतने डायमंड मिले कि हम दोनों ने मिल के बना लिए एक लिटरली फुल डायमंड का आर्मर। अब लग रहा है ना राजा वैसे फीलिंग, तो अब लगूंगा ना राजा। और कोई कमेंट में मत बोलना कि राजा कोई, और ये बना दाम है तो एक डायमंड का फैक्ट्री बना के देखा, और वो मैं बना नहीं पाऊंगा। समझे गाइस? क्या बोला? और मतलब बनाएंगे डायमंड फैक्ट्री, बनाएंगे यार। ठीक है, चलो कोई ना। तो फिर जो ये रहा भाई तेरा डायमंड आर्मर, तो हम लोग को दोनों का और फिर भाई हीरो लग रहा है ना मेरा। बाकी सब डायमंड बचा करके टूल के लिए, तो टूल्स भी बन जाएगा।